अस्सलाम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। ब्लैक फ्राइडे ब्लैक फ्राइडे ब्लैक फ्राइडे, हर जगह ब्लैक फ्राइडे के पोस्टर्स है। हर ब्रांड पे मिनिमम 60 to 80% तो डिस्काउंट है ही है। हर वेस्टर्न कंट्री थैंक्सगिविंग डे के बाद में ये ब्लैक फ्राइडे मनाते, क्योंकि वहाँ से हॉलीडे शुरू होते। तो हर कोई हॉलीडे शुरू है तो शॉपिंग करते। तो इसीलिए हम लोग भी सोच रहे थे हमारे हॉलीडेज़ में कुछ खेलने के लिए कुछ चाहिए करके हम PS5 खरीदेंगे करके आए। ये अभी ये PS5 को हमीदा फिरदौस के घर में रहने के लिए चांस मिल चुका है। तो ये PS5 डिस्क वर्जन है, तो हम लोगों को ये £539 में। यही को मैं यहाँ पे आपको अभी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगी। यहाँ पे देख सकते हैं